आज का रात्रि क्लास है 13 नवंबर 1968। ओम शांति। टुडेज नाइट क्लास इज ऑफ द 13th नवंबर 1968। हम सभी बहनों अथवा भाइयों को एक बाप पढ़ाते हैं। द वन फादर टीचेस ऑल ऑफ अस सिस्टर्स एंड ब्रदर्स। भाई भाई क्यों नहीं? Why doesn't he teach just the brothers? जब कहते हैं आत्मा आत्मा भाई भाई तो भाई बहन क्यों कहा? When he says the souls are mutually brothers, then why did he say brothers and sisters? इसलिए कहा कि जब निराकार बाप शिव आते हैं तो ब्रह्मा तन का आधार लेते हैं। He said so because when the incorporeal father Shiv comes, he takes the support of the body of Brahma. ब्रह्मा तन में प्रवेश करते हैं। He enters the body of Brahma. नाम रखते हैं ब्रह्मा। He names him Brahma. ब्रह्म अर्थात बड़ी, माँ अर्थात माँ। Brahm means senior, Ma means mother. तो भक्ति मार्ग में कहते हैं त्वमेव माता च पिता त्वमेव। So in the path of bhakti, devotion, they say त्वमेव माता च पिता त्वमेव, meaning you alone are the mother and the father. पहले किसका नाम माँ का लिया या पिता का? Whose name was taken first? Was it the name of the mother or the father? माँ का नाम पहले लिया। The mother's name was taken first. दुनिया में भी बच्चा पैदा होता है तो माँ को पहले जानता है, बाप को बाद में जानता है। Even in the world, when a child is born, it recognizes the mother first and the father later on. तो यहाँ भी बाप कहते हैं तुम पहले माँ के बच्चे हो। So here also the father says you are firstly the children of the mother. स्त्री चोला है तो बहन हो और पुरुष चोला है तो भाई हो। If you have a female body you are a sister and if you have a male body You are a brother. लेकिन हो ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी। But you are certainly Brahma Kumar and Brahma Kumari. ब्रह्मा कुमार तो भाई और ब्रह्मा कुमारी तो बहन। If you are a Brahma Kumar, you are a brother. And if you are a Brahma Kumari, you are a sister. इसलिए मंदिर में जाते हो तो आज भी पे कहते हो तुम मात पिता हम बालक तेरे। This is why when you go to temples, you say even today, you are our parents and we are your children. ब्रह्मा माता हो गई और उसमें प्रवेश करने वाला शिव पिता हो गया। ब्रह्मा is the mother and Shiv who enters him is the father. कहते हो ना तुम मात पिता हम बालक तेरे। You say You are our parents and we are your children, don't you? शास्त्रों में भी गायन किया है त्वमेव माता च पिता त्वमेव। It is sung in the scriptures too, you alone are the mother and you alone are the father. तुम मेरी माता भी हो पहले, फिर तुम मेरे पिता भी हो। You are my mother first, then you are also my father. तो बताया कि सभी भाई बहनों को एक बाप पढ़ाने वाला है। So it has been said that the one father teaches all the brothers and sisters. पढ़ाने वाली माँ नहीं है। It is not the mother who teaches. बल ब्रह्मा अर्थात बड़ी माँ के तन में आते हैं। Even though he comes in the body of Brahma, that is the senior mother. परंतु उसमें पढ़ाने वाला बाप है,
जो हम सब बिंदु बिंदु आत्माओं का बाप है. द वन हु टीचेस इन हिम इज द फादर, हु इज द फादर ऑफ ऑल ऑफ अस पॉइंट सोल्स. हम आत्माएं बिंदु बिंदु कैसे? हाउ आर वी सोल्स पॉइंट्स? आदमी औरत जब शरीर छोड़ता है तो उसमें से क्या निकल जाता है? जो बोलना चालना हलन चलन बंद हो जाती है. When a man or a woman leaves the body, what goes away from their body because of which they stop speaking, walking and moving? शरीर मुर्दा हो जाता है. The body becomes a corpse. जो शक्ति निकल गई वो आत्मा है. The power that went out is the soul. अब मुर्दे में और बोलते चालते आदमी में पहचान क्या है? Now, how do we recognize the difference between a corpse and a man who speaks and walks? पहचान है. There are points of recognition. मुर्दा जिसमें से आत्मा निकल गई, उसकी आंखें बटन के समान हो जाती है. The eyes of the corpse from which the soul went out become like buttons. कोई हलन चलन नहीं रहती. He makes no movements. आँखों में कोई आकर्षण नहीं रहता. There is no attraction in the eyes. और जिसमें आत्मा होती है, चैतन्य होता है, तो आँखों में रमक दिखाई पड़ती है. And the body in which the soul is present, the body that is living, has radiance in the eyes. तो जो आँखों में रमक अर्थात ज्योति दिखाई देती है, वही आत्मा है. So, the radiance, that is, the light that is visible in the eyes, that itself is the soul. वो आत्मा एक तरह का सेल है. That soul is a kind of cell. जैसे बैटरी में सेल होता है. For example, there is cell in a battery. Here, torch. छोटी छोटी घड़ियां आती हैं, उनमें बहुत छोटा सेल होता है. There are small watches which have a very small cell in them. आजकल तो मोटर कार भी बैटरी से चलती है. Nowadays, motor cars also run on batteries. तो हमारी आत्मा एक बैटरी मुआफिक है. So, our soul is like a battery. बहुत छोटी सी बैटरी है. It is a very small battery. उस छोटी सी बैटरी की यादगार में पुराने जमाने से स्त्रियां बिंदी लगाती हैं और पुरुष टीका लगाते हैं. In the memorial of that small battery, women have been applying a bindi, meaning a dot, and men have been applying a tika, meaning a vermilion mark on their forehead since ancient times. अर्थात आत्मा ज्योति बिंदी है. It means the soul is a point of light. ज्योति का बिंदु है. It is a point of light. जिस ज्योति बिंदु बैटरी की रोशनी आँखों से निकलती है. The radiance of that point of light, the battery, emanates from the eyes. आदमी शरीर छोड़ देता है, आंखें बटन हो जाती, माने आत्मा निकल गई. When a man dies, his eyes become like buttons. It means the soul has left. वो आत्मा इस शरीर का राजा है. That soul is the king of this body. राजा कहाँ बैठेगा? Where will a king sit? ऊंची गद्दी पर बैठेगा या दरवाजे पर आकर के ड्यूढ़ी पर बैठेगा? Will he sit on a high throne or will he come and sit on the doorstep? ऊंची गद्दी पर बैठेगा. He will sit on a high throne. तो इस शरीर में अनेक अंग हैं. So this body has several parts. श्रेष्ठ अंग भी हैं, नीचे अंग भी हैं. There are elevated parts as well as low parts. तो आत्मा का स्थान उत्तम अंग. So, the location of the soul is the uttamang, meaning head. Uttamang, that is,
द हाइएस्ट पार्ट ऑफ द बॉडी. उत्तम ते उत्तम अंग है कौन सा? विच पार्ट इज द मोस्ट एलिवेटेड? ये मस्तक जो है इसे उत्तमांग कहते हैं. दिस फोरहेड इज सेड टू बी द उत्तमांग. इस उत्तमांग में ब्रकुटी के मध्य में आत्मा रहती है. द सोल रिसाइड्स इन दिस उत्तमांग इन द ब्रकुटी मीनिंग प्लेस बिटवीन द टू आईब्रोज. जो गीता में भी कहा गया है ब्रोर मध्य प्राणमावेश सम्यक. दिस हैज ऑल्सो बीन मेंशन्ड इन द गीता भ्रवोर मध्य प्राणम आवेश सम्यक. मनुष्य जब शरीर छोड़े तो भ्रकुटी के मध्य में अपने प्राण रूप आत्मा को याद करे. दैट इज व्हेन अ ह्यूमन बीइंग इज अबाउट टू लीव हिज बॉडी ही शुड रिमेम्बर हिज सोल इन द फॉर्म ऑफ लाइफ इन द भ्रकुटी. वो प्राण रूप आत्मा का रूप क्या है? What is the form of that soul in the form of life? वो भी गीता में बताया है अणोरणियान अणु से भी अनुरूप है. That has also been mentioned in the Gita. अणोरणियान that is its form is subtler than even an atom. वो अनुरूप आत्मा इस शरीर में विराजमान है. That atom-like soul is present in this body. वो कभी स्त्री चोला धारण करती है कभी पुरुष चोला धारण करती है. Sometimes it takes on a female body and sometimes the body of a male. आत्मा स्त्री भी बनती है कोई जन्म में पुरुष भी बनती है. The soul becomes a woman in some births and it also becomes a man in some other births. आत्मा इस शरीर रूपी वृक्ष का बीज है. The soul is the seed of this tree-like body. जैसे दुनिया में और बीज होते हैं. Just as in the world, there are other seeds. पपीते का बीज है आम का बीज है नीम का बीज है. There is the seed of the papaya, the seed of the mango, the seed of the neem. कोई बीज फीमेल होता है कोई बीज मेल होता है. Some seeds are female and some seeds are male. जैसे पपीते का जो फीमेल बीज होता है और मेल बीज होता है वो देखने में आता है. For example, the female and the male seeds, that is trees of the papaya, can be seen separately. एक में फल लगते हैं और दूसरे में फल नहीं लगते हैं. One bears fruit and the other doesn't bear the fruit. सिर्फ फूल आकर के रह जाते हैं पराग. Just the flowers, that is pollens, grow on it. दूर से ही वो अपना पराग खींच लेता है और वृक्ष में फल आ जाते. इट मीनिंग द फीमेल ट्री पुल्स इट्स पोलन फ्रॉम अ लॉन्ग डिस्टेंस एंड द ट्री बेयर्स फ्रूट. तो देखो पपीते जैसे वृक्ष में इतनी शक्ति है कि दूर से ही वाइब्रेशन के आधार पर फल पैदा कर लेता है. सो सी अ ट्री लाइक द पपाया ट्री हैज सच पावर that it produces fruit by pulling the pollen through vibrations even from a long distance. स्त्री पुरुष में जो पैदाइश होती है उसको कहते हैं लाल या लाली. The creation that a man and a woman create is called लाल that is son or लाली that is daughter. ये मेरा लाल है ये मेरी लाली है. They say this is my लाल This is my lali. अर्थात एक प्रकार का फल है. It means they are like fruit. तो हम सब कोई परमात्मा बाप के लाल बैठे हुए हैं कोई लाली बैठे हुए हैं. So some among all of us who are sitting here are lal and some are lali of the supreme soul father. मूल रूप में तो हम आत्मा हैं.
ओरिजिनली वी आर सोल्स, लेकिन देखने में शरीर देखने में आते हैं या आत्मा देखने में आती है? बट वेन इट कम्स टू सीइंग, आर द बॉडीज विजिबल और इज द सोल विजिबल? शरीर देखने में आते हैं, बॉडीज आर विजिबल। कोई शरीर स्त्री चोला, कोई शरीर पुरुष चोला। सम बॉडीज आर फीमेल एंड सम आर मेल। तो जो स्त्री चोला या पुरुष चोले के रूप में हम बैठे हुए हैं, वो सब भाई बहन हैं। सो वी हु आर सिटिंग विद अ फीमेल और अ मेल बॉडी आर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। और एक बाप के बच्चे हैं। एंड वी आर द चिल्ड्रन ऑफ द वन फादर। एक बाप ही हमको पढ़ाने वाला है। द वन फादर हिमसेल्फ इज द वन हु टीचर्स अस। वो बाप तुरिया बाप है। दैट फादर इज अ यूनिक फादर। जैसे दुनियावी बाप होते हैं, ऐसा बाप नहीं है। ही इज नॉट लाइक द वर्ल्डली फादर्स। जो दुनियावी बाप होते हैं वो तो कुछ चाहना करते हैं बच्चों से। द वर्ल्डली फादर्स हैव सम एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम देयर चिल्ड्रन। बच्चे हमारी सेवा करेंगे बुढ़ापे में। दे थिंक द चिल्ड्रन विल सर्व अस व्हेन वी बिकम ओल्ड। लेकिन ये ऐसा बाप है जो निष्काम है। बट ही इज सच अ फादर हु इज निष्काम, मीनिंग द वन विदाउट डिजायर। बच्चों से कोई कुछ भी लेने की कामना नहीं करता। ही डजंट डिजायर टू रिसीव एनीथिंग फ्रॉम द चिल्ड्रन। ये एक ही बाप है। हम बिंदु बिंदु आत्माओं का बाप जो ब्रह्मा तन में आता है और हम बच्चों को पढ़ाई पढ़ाता है। He is the only father of us, the point souls, who comes in the body of Brahma and teaches the knowledge to us children. लेता कुछ भी नहीं। He doesn't take anything. है? लेता है? Does he take anything? नहीं लेता है। He doesn't take anything. अच्छा, ये आशा करता है कि बच्चे हमको प्यार करें? अच्छा, does he wish that the children should love him? प्यार की आशा तो दुनिया में सबको होती है। Everyone in the world does wish to be loved. अब कोई कुपत्ते बच्चे ऐसे होते हैं, माँ बाप को भी प्यार नहीं करते। Now some bad children are such that they don't even love their parents. लेकिन ये बाप कोई बच्चे से कुछ भी लेने की इच्छा नहीं करता। But this father doesn't desire to take anything from any child. उस बाप को कोई प्यार से याद करे तो भी ठीक, ड्रामा। इफ समवन रिमेम्बर्स दैट फादर लविंगली इट्स ऑल राइट, इट इज ड्रामा। प्यार से न याद करे तो भी ठीक। इफ दे डू नॉट रिमेम्बर हिम लविंगली देन टू इट्स ऑल राइट। ये दुनिया का ड्रामा बना हुआ है। दिस ड्रामा ऑफ द वर्ल्ड इज प्री ऑर्डेन्ड। इस दुनिया के ड्रामा में हर आत्मा रूपी बीज का अपना अपना पार्ट नुधा हुआ है। इन द ड्रामा ऑफ दिस वर्ल्ड द पार्ट ऑफ एवरी सीड लाइक सोल इज फिक्स्ड। कोई आत्मा परमात्मा बाप से बहुत प्यार करने वाली है। सम सोल्स आर सच दैट दे लव द सुप्रीम सोल फादर वेरी मच। कोई नंबर वार है और कोई प्यार न करने वाली है। सम आर नंबर वाइज, दैट इज द वंस विद डिफरेंट लेवल्स ऑफ लव फॉर द फादर, एंड सम आर सच दैट दे डोंट लव हिम। लेकिन बाप कोई से प्यार भी नहीं मांगता। बट द फादर डजंट इवन आस्क फॉर लव फ्रॉम एनीवन। प्यार का भी इच्छुक नहीं है। ही डजंट इवन विश टू बी लव्ड। वो दाता है, लेने वाला नहीं है। ही इज द गिवर नॉट अ टेकर। उनके पास कुछ भी लेने की बात नहीं है। फॉर हिम द क्वेश्चन ऑफ टेकिंग एनीथिंग फ्रॉम एनीवन डजंट अराइज एट ऑल। हाँ, देने की बात है। यस, इट इज अबाउट गिविंग। क्या देता है? व्हाट डज ही गिव? लड्डू देता है, पेड़ा देता है, पैसा देता है, नोट की गड्डियाँ देता है, मकान देता है, दुकान देता है, कारखाना देता है, क्या देता है? Does he give laddu, peda,
मनी, बंडल्स ऑफ नोट्स, अ हाउस, अ शॉप और अ फैक्ट्री, लड्डू पेड़ा, इंडियन स्वीट मीट्स, व्हाट डज ही गिव? ये तो सब स्थूल चीजें हैं। ऑल दीज आर फिजिकल थिंग्स। ये स्थूल चीजें तो लौकिक बाप देता है। इट इज द वर्ल्डली फादर हु गिव्स दीज फिजिकल थिंग्स। वो पारलौकिक बाप ऐसी कोई भी स्थूल चीज देने वाला नहीं, क्योंकि वो स्थूल तो है नहीं। दैट पारलौकिक फादर इज नॉट अ गिवर ऑफ एनी सच फिजिकल थिंग बिकॉज ही हिमसेल्फ इज नॉट फिजिकल। पारलौकिक फादर मीनिंग द फादर फ्रॉम द वर्ल्ड बियॉन्ड। वो बाप स्थूल है या निराकार है? इज दैट फादर फिजिकल और इनकॉर्पोरियल? वो इन आँखों से नहीं देखा जाता। ही इज नॉट विजिबल टू दीज आईज। अच्छा, उस बाप के जो बच्चे हम आत्माएं हैं, बिंदु बिंदु आत्माएं, वो इन आँखों से देखी जाती हैं। अच्छा, आर वी सोल्स द चिल्ड्रन ऑफ दैट फादर पॉइंट सोल्स विजिबल टू दीज आईज? आत्मा को इन आँखों से देख सकते हैं? कैन द सोल बी सीन विद दीज आईज? आत्मा को ही नहीं देख सकते तो परमात्मा बाप को कैसे देखेंगे? When the soul itself can't be seen, then how will anyone see the supreme soul father? तो परमात्मा बाप बताते हैं कि बच्चे, तुम आत्माओं को अनेक जन्मों का अपना परिचय देने के लिए मैं आता हूँ। So the supreme soul father says, children, I come in order to give you souls the introduction of your many births. अपना भी परिचय देता हूँ और तुम आत्माओं के अनेक जन्मों का क्या पार्ट कैसे बजाया है, कहाँ कहाँ बजाया है, ये परिचय भी देता हूँ। I give my introduction to and how you souls have played what roles in many births, where you have played them, I also give this knowledge. तो बाप देने वाला है, क्या देता है? ज्ञान देता है। So the father is the giver. What does he give? He gives knowledge, ज्ञान। ज्ञान माने? जानकारी। What does ज्ञान mean? Information. ज्ञान की रोशनी देता है, तीसरी आँख देता है ज्ञान की। He gives the light of knowledge. He gives the third eye of knowledge. तो ये बात जान करके बच्चों की खुशी का पारा चढ़ जाना चाहिए। So, on knowing this topic, the mercury of joy of the children should rise high. कि हमको तो साक्षात त्रिनेत्री बाप मिलता है, जो हमको तीसरा नेत्र ज्ञान का देता है। By thinking that they find the Trinetri father incarnate who gives them the third eye of knowledge. Trinetri meaning the three-eyed one. ये तो सभी जानते हैं। Everyone certainly knows this. जो बच्चे बाप के हैं, बिंदु बिंदु आत्मा रूपी बच्चे अपने को समझते हैं। Those who are the children of the father, those who consider themselves to be point souls in the form of children, वो सभी बच्चे इस बात को तो जानते हैं कि वो बाप हमारा बाप भी है। All those children certainly know that the father is their father too. बाप क्या करता है? What does a father do? बच्चे को जन्म देता है। He gives birth to the child. बच्चे को जन्म देने के लिए माँ में बीज डालता है ना? He sows the seed in the mother in order to give birth to the child, doesn't he? तो बच्चे को जन्म देता है तो बाप है। So he gives birth to the child, so he is the father. और जब बच्चा बड़ा होता है तो बच्चे को वर्षा देता है। And when the child grows up, he gives him the inheritance. यही दो बातें तो हैं खास, तो बाप कहा जाता है। These are the only two specialties of a father. So he is called the father. तो ये पारलौकिक बाप भी हम बच्चों को आकर के जन्म देता है। So this parlokic father also comes and gives birth to us children.
पहले हम नहीं जानते थे कि हम क्या हैं। अर्लियर वी डिडंट नो व्हाट वी आर। कोई से पूछो तुम क्या हो तो कहे तुम्हें दिखाई नहीं पड़ता हम आदमी हैं। आस्क एनीवन व्हाट आर यू देन ही विल से डोंट यू सी आई एम अ मैन। कोई औरत से पूछेंगे तो कहे तुम्हें दिखाई नहीं पड़ता मैं औरत हूँ। इफ अ वुमन इज आस्क्ड दिस शी विल से डोंट यू सी दैट आई एम अ वुमन। अच्छा ये नहीं बताएगा तो बताएगा मैं डॉक्टर हूँ मास्टर हूँ मिनिस्टर हूँ स्टूडेंट हूँ यही तो बताएगा ना। अच्छा इफ ही डजंट से दिस ही विल से आई एम अ डॉक्टर अ टीचर अ मिनिस्टर और अ स्टूडेंट ही विल से जस्ट दिस वोंट ही। लेकिन ये जो कुछ बताया वो देह का परिचय दिया या आत्मा का परिचय दिया। बट बाई वॉट एवर ही सेड डिड ही गिव द इंट्रोडक्शन ऑफ द बॉडी और ऑफ द सोल। ये तो देह का परिचय दे दिया। दिस इज द इंट्रोडक्शन ऑफ द बॉडी दैट ही गेव। देह आज है और कल देह नहीं रहेगी। टुडे द बॉडी इज प्रेजेंट एंड टुमारो इट वॉन्ट बी प्रेजेंट। तो जिससे पूछा गया उससे पूछा जाए कि तुम कहते हो कि मैं बूढ़ा हूँ मैं जवान हूँ मैं बच्चा हूँ। सो द वन हु वाज आस्क्ड हु ही इज शुड बी आस्क्ड अगेन। यू से आई एम ओल्ड आई एम यंग आई एम अ चाइल्ड। तो जब तक ये शरीर है तभी तक तो तुम बूढ़ा या बच्चा या जवान हो। जब शरीर छूट जाएगा तो तुम रहोगे कि नहीं रहोगे। सो यू आर एन ओल्ड पर्सन अ चाइल्ड और अ यंग पर्सन ओनली एज लॉन्ग एज यू हैव दिस बॉडी। वेन यू लीव द बॉडी विल यू एग्जिस्ट और नॉट। अब यहाँ भारत में तो सब जानते हैं कि शरीर छोड़ने के बाद भी आत्मा दूसरा जन्म लेती है। नाउ हियर इन इंडिया एवरीवन नोस दैट अ सोल इज बॉर्न अगेन इवन आफ्टर लीविंग द बॉडी। तो रहेंगे तो यू विल सर्टेनली एग्जिस्ट। तो परिचय झूठा दिया या सच्चा दिया। सो डिड ही गिव द ट्रू इंट्रोडक्शन और द फॉल्स इंट्रोडक्शन। झूठा परिचय शरीर का दे दिया। He gave the false introduction, the introduction of the body. असली परिचय क्या है? What is the real introduction? असली परिचय है मैं ज्योति बिंदु आत्मा हूँ। The real introduction is I am a point of light soul. जो इसे शरीर रूपी राज्य का राजा हूँ। The king of this kingdom like body. और प्रकृति के मध्य में एंड इन द मिडल ऑफ द फोरहेड जो बड़े बड़े मंत्री हैं महामंत्री आमात्यादि नाक आँख कान मुंह वगैरह इनके बीच में बैठता हूँ। आई सिट अमंग्स द बिग मिनिस्टर्स द चीफ मिनिस्टर द काउंसलर एटसेट्रा दैट इज द नोज आईज इयर्स माउथ एंड सो ऑन। और सारे शरीर को इन मंत्रियों के द्वारा कंट्रोल करता हूँ। एंड आई कंट्रोल द एंटायर बॉडी थ्रू दीज मिनिस्टर्स। तो बाप ये सारा परिचय देना शुरू करते हैं। सो द फादर स्टार्ट्स गिविंग दिस एंटायर इंट्रोडक्शन कि मैं तुम्हारा बाप हूँ जन्मदाता हूँ और तुम बच्चों को वर्षा भी देता हूँ। ही सेज आई एम यूर फादर द वन हु गिव्स बर्थ टू यू एंड आई ऑल्सो गिव द इनहेरिटेंस टू यू चिल्ड्रन। काहे का वर्षा देता हूँ। वॉट इनहेरिटेंस डू आई गिव। दुनिया भी बाप तो अल्पकाल का वर्षा देंगे वो भी देंगे देंगे न देंगे। द वर्ल्डली फादर्स विल गिव द मोमेंटरी इनहेरिटेंस दैट टू इट इज नॉट श्योर वेदर दे विल गिव इट और नॉट। आज देंगे कल हो सकता है फारकती देके छीन भी ले। टुडे दे विल गिव इट टुमारो इट कैन ऑल्सो हैपन दैट दे स्प्लिट अप विथ यू एंड स्नैच इट अवे। और उस वर्षे को चोर लुटेरे लूट भी ले। और इट मे हैपन दैट द थीव्स एंड रॉबर्स लूट इट। लेकिन बाप ऐसा वर्षा देते हैं जो अविनाशी वर्षा है। बट द फादर गिव्स सच एन इनहेरिटेंस दैट इज इम्पेरिशेबल। इसी एक जन्म में खलास होने वाला नहीं है। इट इज नॉट गोइंग टू फिनिश इन दिस वन बर्थ। जन्म जन्मांतर तक वो वर्षा चलेगा। दैट इनहेरिटेंस विल लास्ट फॉर मेनी बर्थ्स। क्या वर्षा देता है? What inheritance does he give? कोई से पूछा जाए भाई तुम सारी जिंदगी में क्या चाहते हो।
इफ समवन इज आस्क्ड ब्रदर व्हाट इज द विश ऑफ योर लाइफ टाइम सबसे बड़ी चाहना बताओ टेल मी योर ग्रेटेस्ट डिजायर क्या चाहते हो ऐसी चाहना बताओ कि जिसमें सब कुछ आ जाए व्हाट डू यू वांट टेल मी सच अ विश दैट कंटेन्स एवरीथिंग तो सोच विचार करने वाला आदमी होगा तो कहेगा हमें सुख चाहिए दुख नहीं चाहिए सो इफ ही इज अ पर्सन हु थिंक्स ही विल से आई वांट हैप्पीनेस एंड नॉट सॉरो क्या क्या चाहिए व्हाट डज ही विश सुख चाहिए दुख नहीं चाहिए शांति चाहिए अशांति नहीं चाहिए ही विशेज फॉर हैप्पीनेस एंड नॉट सॉरो ही विशेज फॉर पीस एंड नॉट रेस्टलेसनेस तो भगवान बाप वही चीज देते हैं सो गॉड द फादर गिव्स दैट वेरी थिंग अल्पकाल की खुशी नहीं देता है जो इसी जन्म में खलास हो जाए ही डजंट गिव मोमेंटरी हैप्पीनेस दैट एंड्स इन दिस वेरी बर्थ जन्म जन्मांतर की खुशी देता है ही ग्रांट्स हैप्पीनेस दैट लास्ट फॉर मेनी बर्थ्स और जन्म जन्मांतर की शांति देता है एंड ही ग्रांट्स पीस दैट लास्ट फॉर मेनी बर्थ्स वो सुख का वर्षा बाप का वर्षा है दैट इनहेरिटेंस ऑफ हैप्पीनेस इज द इनहेरिटेंस ऑफ द फादर बाप जो वर्षा देता है वो दुनिया में कोई नहीं दे सकता नो वन इन द वर्ल्ड कैन गिव द इनहेरिटेंस दैट द फादर गिव्स उस सुख के वर्षे को कहा जाता है जीवन मुक्ति दैट इनहेरिटेंस ऑफ हैप्पीनेस इज कॉल्ड लिबरेशन इन लाइफ जीवन मुक्ति जीवन रहे जीवन खत्म हो जाने के बाद नहीं वी शुड बी अलाइव इट इज नॉट आफ्टर डेथ जीवन रहे लेकिन जीवन में रहते रहते ही हमको क्या मिले वी शुड बी अलाइव बट वाइल रिमेनिंग अलाइव व्हाट शुड वी गेट सुख मिले लेकिन दुख न मिले वी शुड गेट हैप्पीनेस एंड नॉट सॉरो तो सुख शांति का वर्षा ये बाप देने वाला सो द फादर इज द वन हु गिव्स द इनहेरिटेंस ऑफ हैप्पीनेस एंड पीस सुख को कहते हैं जीवन मुक्ति और शांति उसे कहते हैं जो अशांति से और दुखों से छुटकारा हो जाए हैप्पीनेस इज कॉल्ड लिबरेशन इन लाइफ एंड पीस मीन्स टू बी लिबरेटेड फ्रॉम रेस्टलेसनेस एंड सॉरो उसको कहते हैं मुक्ति दैट इज कॉल्ड लिबरेशन काहे से मुक्ति दुखों से मुक्ति लिबरेशन फ्रॉम व्हाट लिबरेशन फ्रॉम सॉरो काहे से मुक्ति अशांति से मुक्ति लिबरेशन फ्रॉम व्हाट लिबरेशन फ्रॉम रेस्टलेसनेस सारी दुनिया सुख शांति चाहती है द एंटायर वर्ल्ड वॉन्ट्स हैप्पीनेस एंड पीस ऐसा कोई है दुनिया में जो सुख शांति न चाहता हो इज देयर एनीवन इन द वर्ल्ड हु डजंट वॉन्ट हैप्पीनेस एंड पीस कोई देखा सुना नहीं हैव यू सीन और हर्ड अबाउट सच अ पर्सन नो सारी दुनिया में सारे के सारे ही पशु हो पक्षी हो प्राणी हो मनुष्य हो सुख शांति की आशा लगाए बैठे हैं सब इन द एंटायर वर्ल्ड एवरीवन वेदर दे आर एनिमल्स बर्ड्स लिविंग बीइंग्स और ह्यूमन बीइंग्स एवरीवन इज हैविंग द डिजायर फॉर हैप्पीनेस एंड पीस जो आशा दुनिया में कोई पूरी नहीं करता नो वन इन द वर्ल्ड फुलफिल्स दैट डिजायर बड़े बड़े धर्म पिता इस सृष्टि पर आए Great religious fathers came to this world. ये सुख शांति की आशा पूरी कर सके कि दुनिया में दुख अशांति बढ़ती गई. Were they able to fulfill the desire of happiness and peace, or did sorrow and restlessness continue to increase in the world? बढ़ती गई. They continued to increase. सुख शांति की आशा दुनिया में जब कोई पूरी नहीं कर सकता, सब थक जाते हैं. When no one in the world is able to fulfill the desires of peace and happiness, everyone becomes tired. Gandhi Bapu ji aaye. Unhone bhi kaha main Ram Raj ji dunga. Gandhi Bapu ji came and he too said, I will bring the kingdom of Ram. Phir Ram Raj ji aaya ki aur hi Ravan Raj ji aa gaya. Then did the kingdom of Ram come or did the kingdom of Ravan come even more?
और ही रावण राज्य आ गया। द किंगडम ऑफ रावण केम इवन मोर। तो राम राज्य कहो, स्वर्ग कहो, जीवन मुक्ति कहो। सो कॉल इट द किंगडम ऑफ राम, हेवन और लिबरेशन इन लाइफ। अंग्रेजी में पैराडाइज कहो, मुसलमानों की भाषा में जन्नत कहो। ये वर्षा बाप ही आकर के देता है। कॉल इट पैराडाइज इन इंग्लिश और जन्नत इन द लैंग्वेज ऑफ द मुस्लिम्स। द फादर अलोन कम्स एंड गिव्स दिस इनहेरिटेंस। तो वो बाप के रूप में भी आता है और टीचर के रूप में भी आता है। सो ही कम्स इन द फॉर्म ऑफ द फादर एज वेल एज इन द फॉर्म ऑफ द टीचर। ये कोई जरूरी नहीं है कि दुनिया में जितने भी बाप होते हैं वो बच्चों के टीचर भी बने। इट इज नॉट नेसेसरी दैट ऑल द फादर्स इन द वर्ल्ड ऑल्सो बिकम अ टीचर फॉर देयर चिल्ड्रन। कोई बाप ऐसे होते हैं जो टीचर भी बन जाते हैं। देर आर सम फादर्स हु बिकम टीचर टू। लेकिन इस बाप की खासियत क्या है? बट वॉट इज द स्पेशलिटी ऑफ दिस फादर। ये बाप भी है हम आत्मा रूपी बच्चों का और टीचर भी बनता है। दिस वन इज द फादर ऑफ अस सोल लाइक चिल्ड्रन एज वेल एज ही बिकम्स द टीचर। सारी सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देता है। ही गिव्स द नॉलेज ऑफ द बिगिनिंग द मिडिल एंड द एंड ऑफ द एंटायर वर्ल्ड। आत्मा का ज्ञान देता है। ही गिव्स द नॉलेज ऑफ द सोल। अपना भी ज्ञान देता है। He gives knowledge about himself too. सारी हिस्ट्री ज्योग्राफी इस दुनिया की बताता है। He narrates the entire history and geography of this world. कैसे तुम नीचे गिरते हो और कैसे तुम ऊंचे उठते हो। How you fall and how you rise. कैसे तुम नर से राक्षस बन जाते हो, नर राक्षस। How you become a demon from a man, a demon like human. और कैसे नर से नारायण बन जाते हो। And how you become Narayan from a man? वो सारी डिटेल बताता है। He narrates all these details. गीता में यही ज्ञान है। This very knowledge is in the Gita. नर अर्जुन को कौन सा ज्ञान दिया भगवान ने? Which knowledge did God give to Arjun, the man? हे अर्जुन, तू ऐसा कर्म कर जो नर से नारायण बन। ओ अर्जुन, परफॉर्म सच एक्शंस दैट यू बिकम नारायण फ्रॉम अ मैन। हे नारी द्रौपदी, तू ऐसे कर्म कर जो नारी से लक्ष्मी बने। ओ वुमन द्रौपदी, परफॉर्म सच एक्शंस दैट यू बिकम लक्ष्मी फ्रॉम अ वुमन। ये लक्ष्मी नारायण की पढ़ाई दुनिया में कोई नहीं पढ़ा सकता। नो वन इन द वर्ल्ड कैन टीच दिस नॉलेज ऑफ बिकमिंग लक्ष्मी एंड नारायण। डॉक्टर बनाएंगे, इंजीनियर बनाएंगे, वकील बनाएंगे, जज बनाएंगे, लेकिन कभी सुना कि कोई ने किसी को मनुष्य से देवता बनाया हो? दे विल मेक समवन अ डॉक्टर, एन इंजीनियर, अ लॉयर, अ जज, बट हैव यू एवर हर्ड दैट समवन मेड अ पर्सन इनटू अ डीटी फ्रॉम अ ह्यूमन बीइंग? ये पढ़ाई बाप आकर के पढ़ाते हैं। इट इज द फादर हु कम्स एंड टीचेस दिस नॉलेज। ये ऊंचे से ऊंचा लकब है। दिस इज द हाइएस्ट टाइटल। क्या? वॉट? नर से नारायण और नारी से लक्ष्मी। नारायण फ्रॉम अ मैन एंड लक्ष्मी फ्रॉम अ वुमन। तो यहाँ नर भी बैठे हुए हैं और नारियाँ भी बैठी हुई है। सो हियर मेन एज वेल एज वीमेन आर सिटिंग। दोनों को भगवान बाप आकर के टीचर बन करके पढ़ाते हैं और उस पढ़ाई का लक्ष्य भी बताई दिया। गॉड द फादर कम्स एंड टीचर्स बोथ ऑफ देम बाय बिकमिंग द टीचर एंड ही हैज आल्सो टोल्ड देम द एम ऑफ दैट स्टडी। क्या लक्ष्य है? व्हाट इज द एम? नर से नारायण बनना है और नारी से लक्ष्मी बनना है। टू बिकम नारायण फ्रॉम अ मैन एंड लक्ष्मी फ्रॉम अ वुमन। तो वो बाप भी है, टीचर भी है और गुरु भी है। सो He is the father as well as the teacher and he is the guru too. Guru kya karta hai? What does a guru do? Guru sadgati karta hai. A guru brings true liberation, sadgati.
अभी हमारी सदगति है या दुर्गति है? Have we achieved true liberation or are we experiencing degradation now? मन बुद्धि जो है वो नीचे जा रही है या ऊपर जा रही है? Is the mind and intellect going downwards or upwards? अगर मन बुद्धि ऊपर जा रही है तो कहेंगे सदगति. If the mind and intellect is rising upwards, then it will be called true liberation. और मन बुद्धि नीचे गड्ढे में जा रही है तो कहेंगे दुर्गति. And if the mind and intellect is going downwards in the pit, then it will be called degradation. तो मन बुद्धि की भी दुर्गति हो रही है. So the degradation of the mind and intellect is also taking place. हर एक मनुष्य मात्र की दुर्गति हो रही है. The degradation of each and every human being is taking place. बाप आकर के सदगति करते हैं, गुरु बन करके. The father comes and brings the true liberation by becoming the guru. तो दुनिया में ऐसा कोई बाप नहीं होगा जो बाप भी बने, टीचर भी बने और सदगुरु भी बने. So there will be no such father in the world who becomes the father as well as the teacher and the sadguru too. दुनिया में गुरु तो बहुत हैं, ढेर के ढेर, लेकिन वो सदगुरु हैं या सिर्फ गुरु हैं? There are many numerous gurus in the world, but are they sadguru or just gurus? Sat माने सच्चे गुरु. Sat means true guru. सच्चा गुरु उसे कहेंगे जो साथ ले जाए, अपने भी सदगति में अपने को भी ले जाए और हमको भी ले जाए. The one who takes us together with him, the one who himself goes in the stage of true liberation as well as takes us in that stage will be called the true guru. दुनिया में जो गुरु होते हैं खुद मर जाते हैं, उनके चेले गद्दी पे बैठ जाते हैं. The gurus in the world die and their disciples sit on their throne. चेले को साथ नहीं ले जाते. They don't take their disciples along with them. और ये भी पता नहीं कि गुरु कहाँ गया. And where their guru went, the disciples don't even know this. ऐसे ही कह देते हैं पार निर्वाण गया हमारा गुरु. They simply say our guru went to nirvana. अरे पार निर्वाण गया तो अकेले क्यों चला गया? अरे when he went to nirvana, why did he go all alone? अपने साथ औरों को भी ले जाना चाहिए ना. He should also take the others with him, shouldn't he? तो कहेंगे गुरु तो बहुत हैं, लेकिन सदगुरु सिर्फ एक है. इसलिए सिख लोग ये बात गायन करते हैं, एक सदगुरु निराकार निरंकार अकाल मूर्त. So it will be said that there are many gurus, but there is just one Sadguru. This is why the Sikhs praise God saying Ek Sadguru Nirakar Nirankar Akal Murt, meaning the one Sadguru is incorporeal, egoless, the one who is not devoured by death. To Sadguru ek hai jo hamara baap bhi hai aur hamara teacher bhi hai. So there is just one Sadguru who is our father as well as our teacher. Hum ye bhi jante hain कि बाबा जब आते हैं तो गारंटी देते हैं कि मैं तुम बच्चों को बैगर टू प्रिंस बनाऊंगा. वी ऑल्सो नो दैट वेन बाबा कम्स ही गिव्स दिस गारंटी, आई विल मेक यू चिल्ड्रन इनटू अ प्रिंस फ्रॉम अ बैगर. क्या बैगर माने भिखारी? वॉट बैगर मीन्स भिखारी. और भिखारी से क्या बना दूंगा? है राजकुमार बना दूंगा. एंड वॉट विल आई मेक यू फ्रॉम अ बेगर? आई विल मेक यू इन टू अ प्रिंस. इसी जन्म में बनाऊंगा. आई विल मेक यू अ प्रिंस इन दिस वेरी बर्थ. ऐसी पढ़ाई पढ़ाता है. ही टीचेस सच नॉलेज. कैसी पढ़ाई? वॉट सॉर्ट ऑफ नॉलेज? कैसी पढ़ाई? वॉट सॉर्ट ऑफ नॉलेज? है बेकारी से राजकुमार. अ स्टूडेंट ऑफ मेकिंग इन टू अ प्रिंस फ्रॉम अ बेगर.
ऑफ मेकिंग इन टू अ प्रिंस फ्रॉम अ बेगर. तो पहले भिखारी बनेगा कि राजकुमार बनेगा? सो विल यू बिकम अ बेगर और अ प्रिंस फर्स्ट? भिखारी बनेगा. भिखारी बनेगा, सभी राजकुमार बनेगा. है अ चाइल्ड सेड बेगर, विल यू बिकम अ बेगर? विल यू बिकम अ बेगर? पहले तो भिखारी बनना पड़े. फर्स्ट यू विल हैव टू बिकम अ बेगर. इसलिए दुनिया में कहते हैं कि शंकर जी का चेला कोई नहीं बनना. दिस इज वाई इट इज सेड इन द वर्ल्ड दैट नो वन शुड बिकम अ फॉलोअर ऑफ शंकर जी. वो जैसे खुद लंगोटिया है, बबूतिया है, वैसे हमको भी बनाए देगा. जस्ट एज ही हिमसेल्फ इज